नमस्कार दोस्तों, आ गए हैं हम बाबूजी के पास। बाबूजी के पास आ गो भाई, हम तो आधा इंच उठा भाई। इंच टेप ला के मिला लीजिए और टेंशन मत लियो। ये हैं हमारे बाबूजी नरियाला से जानी मानी हस्ती। ये बनाते हैं पोल, खम्बे, बिजली वाले खम्बे बनाते हैं। इनका काम है मैन्युफैक्चरिंग का। और अगर आपको कहीं भी बिजली वाले पोल चाहिए तो यहाँ पे बहुत सस्ते रेट में ये दे देंगे। बाबूजी 6000 को दो। 6000 रुपये का ये पोल देते हैं एक। अच्छे लंबे और बड़े पोल हैं इनके, बढ़िया बेहतरीन क्वालिटी के पोल हैं। देखो, सुपर 20 डलवाते हैं और सुपर डस्ट डलवाते हैं। और हम इनके लिए लाए हैं 20 mm। बाबूजी का इतना अच्छा व्यवहार है और एकदम खरे आदमी है, पेमेंट में कभी कोई परेशानी नहीं करते। बहुत बहुत धन्यवाद भाई। खचेरा हैं ये, पानी पिला रहे हैं जो। एक मिनट को विराम तो दो बाबूजी। गाड़ी का जैक धीरे धीरे उठता हुआ, बहुत वजन है भारी। अरे उठा। जबरदस्त, एक नंबर। धीरे धीरे। अरे उठा जैक है। मेरा भाई उठा के रहा जैक है। ड्राइवर तेरो टाइम ना लगाया करे जैक में ऐसे। आगे बढ़ाओ क्या? आगे बढ़ाने कौन कह रहे हो? तो जैक उठाने कह रहे हैं। ऐसे भगियो डोले बिगड़े ब्याह में नाई डोले जैसे। ऐसा पलटे नहीं है। न्यों ना है, झड़ पेड़ उठाया गया जब हम खड़े तो हैं हमारे। एक सार गाड़ी है। ड्राम तो हर बार भरे तुम्हारो, कोई आज की बात है? गाड़ी चाहिए तो मैं मशीन पे। आगे ले, आगे रे, आगे ले ले। या ये चाह रहे तुम? अच्छा, तवार तो गुन है के लगे हो है। भाई ये गाड़ी हो गई खाली। ये मार दिया सिक्सर। ये मार दिया सिक्सर भाई, सिक्सर। ये भाई बिल्कुल क्लोज 0-0।
ढेर एक नंबर बाबूजी के बिल्कुल बिल्कुल श्री चरणों में माल। बिल्कुल बाबूजी के बिल्कुल जहाँ माल कही वहीं, और मशीन में पहले ही एडवांस माल। तो भाई हाँ, कहाँ कर रहा है या तेरे कहते डाउन कर ले। तो भाई हम यहाँ वीडियो को करेंगे समाप्त।